क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी उंगलियां चटकती क्यों हैं? वैसे कुछ लोग सोचते हैं कि जब आप ऐसा करते हैं तो हमारे जोड़ों में वास्तविक हड्डियां चटकती हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो क्या है इसके पीछे का रीजन, आइए जानते हैं। देखिए, हमारी जो उंगलियों का जोड़ होता है वहाँ पर एक लिक्विड पदार्थ होता है जिसे सिनोवियल फ्लूइड कहा जाता है, जिसमें गैसें होती हैं। और जब आप अपनी उंगलियों को खींचते हैं या मोड़ते हैं तो आप जोड़ों को खींचते हैं, जिससे एक नेगेटिव प्रेशर बनता है, जिससे तेजी से गैस के छोटे छोटे बुलबुले बनते हैं और इसी वजह से आपकी उंगलियों से चटकाने की आवाज आती है।